Hello everyone, welcome back to my channel. In today's lecture video, we will learn about summer leafy vegetables. And this video is very important part of horticulture vegetable crop series. And here in this video, we will learn about the two most important summer leafy vegetable, that is amaranthus and the other one is Malabar spinach. But before starting, make sure you have subscribed this channel. And if the video is really helpful for you, then don't forget to hit the like button. Let's get started. तो समर लीफी वेजिटेबल्स होते हैं, सो फर्स्ट विल टेक एमरेंथस. तो एमरेंथस का जो कॉमन नेम है, दैट इज इट इज़ कॉल्ड पुअर मैंस लीफी वेजिटेबल एंड साइंटिफिकली इट इज़ नोन एज एमरेंथस स्पीशीज. स्पीशीज इसलिए क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे स्पीशीज होते हैं जो कि अभी हम डिस्कस करने वाले हैं. सो अभी आपको लर्न करना है इसका साइंटिफिक नेम एमरेंथस स्पीशीज एंड दिस बिलोंग्स टू द फैमिली एमरेंथियेसी. द डिप्लॉयड क्रोमोसोम नंबर ऑफ एमरेंथस इज 32 and is originated in our country India. So this is amaranthus, and now we'll discuss some other details like it is a short duration plant and it is having high edible matter per unit area. Okay, nutritive value की बात करें तो amaranthus बहुत ही rich होता है, not only in vitamins but also rich in minerals. So you can see इसमें vitamin A जो है 9200 IU per 100 gram होता है, vitamin C 99 milligram per 100 gram होता है. And after that, it is rich in minerals like calcium and magnesium. So calcium content is 397 milligram per 100 gram and magnesium content is 247 milligram per 100 gram. Okay, so you can see this, it is very nutritive vegetable crop. The next point, it is C4 vegetable crop. So it comes under C4 plant category. It is a warm season crop. Yani iska jo cultivation hota hai wo warm climate mein hota hai. That is a tropical type of climate. It is primarily used as a pot herb. Now we discuss some important species of amaranthus. Iska scientific name humne discuss kar raha tha, amaranthus species. Now we discuss some of the different species. The first one is the main cultivated species in India. So amaranthus ki wo wali species jo India mein bahut zyada cultivate hoti hai, that is amaranthus tricolor. Okay, that is amaranthus tricolor. Ye bahut zyada India mein cultivate hoti hai. सेकेंड वन इज़ द शॉर्ट डे स्पीशीज. तो शॉर्ट डे स्पीशीज में कौन आती है, दैट इज एमरेंथस स्क्रुइंटस. ओके, एमरेंथस स्क्रुइंटस इज अ शॉर्ट डे टाइप. थर्ड वन इज डे न्यूट्रल टाइप. डे न्यूट्रल में आती है हाइपोकॉन्ड्रियाकस, दैट इज एमरेंथस हाइपोकॉन्ड्रियाकस. द फोर्थ वन इज द ऑर्नामेंटल स्पीशीज. अब देखो जो एमरेंथस होती है उसमें भी दो कैटेगरीज होती हैं, या तो उनकी लीव ग्रीन होगी, मतलब उनकी जो लीव्स होती हैं ग्रीन होंगी, या फिर उसमें जो स्टेम होता है वो थोड़ा थोड़ा रेड होता है. ओके, इस तरह का करेक्टर इसमें शो होता है. उसके जो फ्लावर्स होते हैं बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल होते हैं. तो एक इसकी ऑर्नामेंटल स्पीशीज भी है एंड द साइंटिफिक नेम ऑफ दैट स्पीशीज इज एमरेंथस क्लाउडेटस. एंड द लास्ट फिफ्थ वन इज द टेट्राप्लॉयड स्पीशीज. अभी देखा था ये डिप्लॉयड का क्रोमोसोम हमने पढ़ा था, लेकिन जो टेट्राप्लॉयड होती है इट इज इसका जो क्रोमोसोम होगा 2n = 4x टेट्राप्लॉयड होता है. ओके, and the species is amaranthus dubius. So these are the important species of amaranthus, and among all the first one, that is amaranthus tricolor, it is cultivated is in India. Now we discuss the important varieties. तो जो इम्पॉर्टेंट वेराइटीज़ है उसमें सबसे पहले देखते हैं कि IIHR की जो इम्पॉर्टेंट वेराइटीज़ रिलीज हुई हैं, दैट इज़ अर्का संरक्षा, अर्का सुगना एंड अर्का वर्ना. दीज आर द इम्पॉर्टेंट वेराइटीज़. एंड जो IARI दिल्ली से रिलीज हुई है, दैट इज़ बड़ी चुलाई, छोटी चुलाई, पूसा किरण, पूसा लाल चुलाई, AMT 105, AMT 237. तो बहुत ही कम लिमिटेड वेराइटीज़ हैं इस क्रॉप में, ज़्यादा वेराइटीज़ नहीं लर्न करनी है, बहुत ही लिमिटेड है. अब इनकी कुछ करेक्टर्स देखते हैं. जैसे बड़ी चुलाई होती है, जैसे एमरेंथस को हम हिंदी में कॉमनली बोलते ही चुलाई हैं, तो वेराइटी का नाम है बड़ी चुलाई. बड़ी चुलाई, छोटी चुलाई. ओके, तो बड़ी चुलाई जो है सुटेबल फॉर समर एंड रेनी सीजन, और छोटी चुलाई, छोटी वाली जो होती है छोटी चुलाई, इट इज़ सुटेबल फॉर स्प्रिंग समर सीजन. और जो पूसा किरण है ये रेनी सीजन वेराइटी है. और जो पूसा लाल चुलाई है इसमें क्या होता है कि रेड कलर जो होते हैं बहुत ज़्यादा अमाउंट में होते हैं, कलर्ड वेराइटी है, इसमें रेड कलर बहुत इन्हेंस्ड होता है. दैट इज़ वाई ये जो पूसा लाल चुलाई है इसको हम यूज़ करते हैं इसका रेड कलर की डाई को एक्सट्रैक्ट करने में, रेड डाई एक्सट्रैक्शन के लिए ये वेराइटी यूज़ होती है. इसके बाद जो AMT 105 है ये बीटा कैरोटीन में रिच है, साथ में इसमें प्रोटीन अमाउंट भी बहुत ज़्यादा होता है.
सो इट इज़ वेरी न्यूट्रिटिव वैरायटी ऑफ एमरेंथस। इसके बाद TNU की तो वैरायटी सिंपल होती है, दैट इज़ CO1, CO2, CO3, CO4 एंड CO5। अदर्स में आती है कॉनकन दुरंगी। कॉनकन दुरंगी इज़ वेरी फेमस एंड पॉपुलर वैरायटी ऑफ एमरेंथस। द नेक्स्ट थिंग इज़ अबाउट द बॉटनी ऑफ दिस प्लांट, ये लाइक कि इसकी इन्फ्लोरेसेंस कैसे होता है। तो इसमें जो इन्फ्लोरेसेंस आप फिगर में देख सकते हैं कि इसकी इन्फ्लोरेसेंस जो होती है रेड कलर की होती है, स्पाइक फॉर्म में प्रेजेंट होती है। तो इन्फ्लोरेसेंस आर इलॉन्गेटेड पैनिकल ऑफ स्पाइक्स और सिंपल स्पाइक्स विद स्मॉल रेडिश फ्लावर। तो स्पाइक फॉर्म में, यहाँ पे पैनिकल स्पाइक की फॉर्म में इन्फ्लोरेसेंस होती है जिसमें रेडिश फ्लावर आते हैं। एंड दे आर बॉर्न द टिप ऑफ द स्टेम एंड इन एक्सिल्स ऑफ द लीव्स। फ्रूट्स जो होते हैं इसमें, दैट इज नोन एज ग्लूमरल एंड यूट्रिकल। यूट्रिकल क्या मतलब होता है कि जो ड्राई फ्रूट्स होते हैं, तो उसमें जो फ्रूट्स होते हैं दैट इज ड्राई फ्रूट जो कि सिंगल फ्लावर से प्रोड्यूस होते हैं, एंड दे आर हैविंग अ सिंगल सीड। नेक्स्ट इज द ऑप्टिमम लीफ एंड स्टैम रेशियो। एमरेंथस में ऑप्टिमम लीफ और स्टैम का जो रेशियो होता है वो 1 से भी कम होता है, यू कैन इमेजिन लेस देन 1 होता है। ओके, पॉलिनेशन की बात करें तो एमरेंथस का जो पॉलिनेशन है मोस्ट ऑफ द टाइम इट कम्स अंडर द कैटेगरी ऑफ क्रॉस पॉलिनेशन एंड समटाइम इट इज कंसिडर्ड एज अ क्रॉस पॉलिनेटर। तो डिपेंड करता है कि पर्पज़ क्या है। इफ़ यू आर कल्टिवेटिंग और ग्रोइंग एमरेंथस फॉर द ग्रेन पर्पज, मीन्स अगर हम एमरेंथस को सिर्फ ग्रेन्स के लिए कल्टिवेट कर रहे हैं, दैन इन दैट केस इट इज़ क्रॉस पॉलिनेटेड। ओके, और क्रॉस पॉलिनेशन में जो पॉलिनेशन हो रहा है दैट इज़ ड्यू टू विंड, हवा की वजह से होता है। विंड के थ्रू जो पॉलिनेशन होता है इट इज़ कॉल्ड एनिमोफिलस। ओके, तो ग्रेन पर्पज़ के लिए क्रॉस पॉलिनेटेड होती है, लेकिन अगर हम इसको वेजिटेबल के लिए कंज्यूम करते हैं इन दैट केस इट इज़ अ सेल्फ पॉलिनेटेड वेजिटेबल क्रॉप। तो इसका क्लियर हो गया कि इसका जो पॉलिनेशन है वो कैसे होता है, क्रॉस में कब होगा और सेल्फ में कैसे होता है। ग्रेन टाइप जो हम कह रहे हैं ना, ग्रेन टाइप में क्रॉस पॉलिनेशन होता है, तो जो ग्रेन टाइप के एमरेंथस होते हैं मेनली जो ग्रेन एमरेंथस है इट इज वाइडली ग्रोन इन स्टेट्स लाइक गुजरात एंड महाराष्ट्र। नेक्स्ट इज द कल्टिवेशन प्रैक्टिसेस। तो कल्टिवेशन में इसका सीड रेट इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। सीड रेट यहाँ पे इंपॉर्टेंट है 2 kg पर प्रति हेक्टेयर, ओके, फॉर डायरेक्ट सीडलिंग, और 1 kg प्रति हेक्टेयर फॉर ट्रांसप्लांटेड क्रॉप। तो यहाँ पे देख सकते हैं सीड रेट है ये सब। एंड सीड्स आर सोन एट द डेप्थ ऑफ 1 to 1.5 cm, बिकॉज सीड्स जो होते हैं एमरेंथस के सीड्स बहुत छोटे फाइन और माइन्यूट साइज के होते हैं, तो दैट इज़ वाई हम उसको ज़्यादा डेप्थ में सोइंग नहीं करते। 1 to 1.5 cm इज द ऑप्टिमम डेप्थ ऑफ सोइंग। हार्वेस्टिंग के टाइम में इसमें टोटल 6 कटिंग्स इन्वॉल्व होती हैं, एक बार में ही हम इसको लीव्स को हार्वेस्ट नहीं करते, 6 कटिंग्स चाहिए होती है। हार्वेस्टिंग स्टार्ट हो जाती है आफ्टर 25 डेज ऑफ सोइंग। 25 डेज बाद ही हम, 25 दिन बाद ही हम इसमें हार्वेस्टिंग स्टार्ट करते हैं, और टोटल हार्वेस्टिंग में इसमें 6 कटिंग्स इन्वॉल्व होती हैं। इसके बाद यहाँ पे आइसोलेशन डिस्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि सीड प्रोडक्शन करते हुए इसका आइसोलेशन डिस्टेंस कितना रखना होगा, दैट इज़ 400 मीटर्स। इसके बाद इसकी जो ईल्ड आती है दैट इज़ 200 kg सीड ईल्ड जो होती है दैट इज़ 200 kg सीड्स पर हेक्टेयर। तो दिस इज़ अबाउट द ईल्ड ऑफ द एमरेंथस। मेजर और इंपॉर्टेंट डिसीज़ जो है वो ज़्यादा नहीं लगती इसमें, एक ही डिसीज़ बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है दैट इज़ वाइट रस्ट। एंड वाइट रस्ट जो होती है फंगल इन्फेक्शन होता है, इट इज़ फंगल डिसीज़ विच इज़ कॉज्ड बाय द एल्बुगो ब्लीटी। तो एल्बुगो ब्लीटी कॉजल ऑर्गेनिज्म का नाम है। इसका सिम्टम्स आप देख सकते हैं फिगर में, जो वाइट फंगस है तो बहुत ज़्यादा कॉमन होता है। इसका जो सिम्टम में होता है कि जो लीफ का बैक साइड होता है लोअर साइड, वहाँ पे वाइट कॉटनी स्पॉट्स बन जाते हैं, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है वाइटनेस का कि वाइट कॉटनी ग्रोथ होने लगती है, दैट इज़ द ड्यू टू एल्बुगो ब्लीटी। अब इसको मैनेज कैसे करना है, मैनेजमेंट के लिए मोस्ट कॉमन मैनेजमेंट जो हम स्टार्टिंग से करते हैं दैट इज़ द क्रॉप सैनिटेशन एंड टू मेंटेन हाइजीन इन द फील्ड। तो ये तो बेसिक स्टेप्स होते हैं। इसके अलावा जो केमिकल में होता है, केमिकल स्प्रे अगर हम बोलें तो यहाँ पे मैनकोजेप इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। मैनकोजेप 0.25% स्प्रे जो होता है वो वाइट रस्ट को कंट्रोल करने के लिए इफेक्टिवली यूज होता है। सो दिस इज़ अबाउट द एमरेंथस पार्ट। नाउ वी डिस्कस नेक्स्ट इंपॉर्टेंट समर लीफी वेजिटेबल क्रॉप, दैट इज़ मालाबार स्पिनिच। तो मालाबार स्पिनिच में अगेन वी विल डिस्कस इज कॉमन नेम, कॉमनली इट इज़ कॉल्ड मालाबार नाइटशेड, पोल, बेसिला। तो बेसिला नाम से बहुत ज़्यादा फेमस है, आप देख सकते हैं इस तरह से ये कल्टिवेट करते हैं मालाबार स्पिनिच को। साइंटिफिक नेम इसका आता है बेसिला स्पीशीज़। अब यहाँ पे स्पीशीज़ में 2 स्पीशीज़ हैं, ओके, 2 स्पीशीज़ मेंशन है यहाँ पे। द फर्स्ट वन इज़ बेसिला रूब्रा एंड द अदर वन इज़ बेसिला एल्बा।
अभी जो रूबरा होती है, रूबरा मीन्स होता है रेड, रूबरा जहाँ पे भी हम यूज़ करें दैट इज़ समथिंग विच इज़ रेड इन कलर। तो बेसिलर रूबरा में जो लीव्स होती हैं दे आर रेड कलर, ओके, रेड कलर, रेड लीव वेराइटी होती है। एंड क्रोमोजोम जो होता है ये अगेन डिप्लॉयड क्रोमोजोम होता है इनका 44। और जो बैसिला अल्बा होती है, अल्बा मीन्स ग्रीन, नॉर्मल जो कलर है, ग्रीन लीव वेराइटी जो आप देख रहे हैं दैट इज़ बैसिला अल्बा। और अल्बा का भी जो जो डिप्लॉयड क्रोमोजोम है दैट इज़ वो यहाँ पे 48 होता है। तो क्रोमोसोम इनका दोनों ही डिप्लॉयड स्पीशीज़ है बट क्रोमोसोम डिफर है। रूबरा में 44 है और अल्बा में 48 होता है। अल्बा का क्रोमोसोम थोड़ा ज़्यादा है। फैमिली बैसिला नाम है तो बैसिलियेसी फैमिली हो गई। और ओरिजिन इसका इंडिया में ही हुआ है, इट इज़ समवेयर इन साउथ एशिया। ओके, साउथ एशिया का जो पार्ट है नियरली इंडिया, वहाँ पे ये जो है मालाबार स्पेनिच ओरिजिनेट हुआ है। द नेक्स्ट पॉइंट इज इट इज़ अ शॉर्ट डे सकुलेंट क्लाइंबिंग लीफ वेजिटेबल। फिगर देखा था ना किस तरह से क्लाइंब करता है, तो क्लाइंबिंग टाइप का वेजिटेबल है। ओके, इसको सपोर्ट चाहिए होता है अपनी ग्रोथ के लिए। न्यूट्रोटिव वैल्यू में देखा तो विटामिन ए इसमें बहुत ज़्यादा होता है, दैट इज़ 3,250 IU/100 ग्राम। तो ये इससे पहले मैं एमरेंथस डिस्कस करता था, एमरेंथस में विटामिन ए, विटामिन सी, कैल्शियम, मैग्नीशियम बहुत ज़्यादा अमाउंट में पाया जाता था। और जो मालाबार स्पेनच है इसमें विटामिन ए बहुत ज़्यादा पाया जाता है। बैसिलस कॉमनली ग्रोन इन नॉर्दर्न नॉर्थ इंडियन स्टेट्स। ओके, जो नॉर्थ इंडिया के स्टेट्स हैं लाइक जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, इन जगहों में नॉर्थ में इसका कल्टिवेशन होता है। इसके अलावा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पीशीज़ आती है इसमें, हार्ट शेप बैसिला, जो कि हार्ट शेप होती है एंड दैट इज़ नोन एज बैसिला कॉर्डीफोलिया। ओके, नेक्स्ट इज मालाबार स्पिनच इज़ अ विगरस क्लाइंबिंग प्लांट दैट नीड्स अ ट्रेलिस और अदर सपोर्ट। ये पॉइंट हमने डिस्कस करा है कि क्लाइंबिंग होती है और विगरस क्लाइंबिंग होती है, बिना सपोर्ट के यू कांट ग्रो मालाबार स्पिनच। ओके, सो यू नीड अ सपोर्ट, या फिर जो बोलते हैं ना ट्रेलिस, यू नीड इट बिकॉज उसको क्लाइंब करने के लिए सपोर्ट की ज़रूरत होती है। फ्रूट टाइप इसका जो होता है फ्लैशी पेरियंथस होता है, इसमें बहुत छोटे छोटे जैसे ब्लैक ब्लैक बेरी होती है ना वैसे वैसे ब्लैक कलर के छोटे छोटे फ्रूट्स आते हैं, दैट इज़ अ फ्लैशी पेरियंथ। नाउ वी डिस्कस द क्लाइमेट एंड हार्वेस्टिंग यील्ड। सो क्लाइमेट यहाँ पे कैसा होता है, जो मालाबार स्पिनच है इट प्रेफर हॉट ह्यूमिड एंड मॉइस्ट कंडीशंस। तो जो गर्म मौसम होता है वो उसको चाहिए होता है। प्रोपोगेशन कैसे कर सकते हैं मालाबार स्पिनच का, इसमें जो अभी हमने देखा ना ब्लैक कलर के फ्रूट्स डेवलप होते हैं तो वहीं पर सीड्स आ जाता है, सीड्स से भी प्रोपोगेट कर सकते हैं बट दे विल टेक सम टाइम्स। तो यहाँ पर नॉर्मली हम कटिंग्स भी यूज़ कर सकते हैं, तो मालाबार स्पिनच में कटिंग्स के थ्रू भी प्रोपोगेशन होता है। If we are using seed, then the seed rate is 12 to 15 kg per hectare. And as a vine reach 30 feet high, pull on trellis fences or walls. तो अभी डिस्कस कर रहा कि ये क्लाइंबिंग टाइप का क्रॉप होता है, तो उसमें क्या होता है कि जब 30 फीट तक इसकी हाइट हो जाती है तो हमें इसको सपोर्ट प्रोवाइड करना होता है, हमें trellis या फैंस या वॉल के अगेंस्ट इसको ट्रेन करना होता है। हार्वेस्टिंग कंटिन्यूली होती है, डिपेंड ऑन द यूजेज। ठीक है, तो लीव्स जैसे जैसे आती रहती है उसको प्रॉपर साइज अटेन करते करते हम उसको हार्वेस्ट कर लेते हैं। एंड ईल्ड इज़ अबाउट 40 kg फ्रॉम 10 m² एरिया। तो 10 m² एरिया से 40 kg ईल्ड हमको मालाबार स्पेनच की ऑप्टेन हो जाती है। एंड सो दिस इज़ ऑल अबाउट द मालाबार स्पेनच।